नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आशा और उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, संपन्न होंगे, निरोग होंगे। सर्वप्रथम आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं वैद्य गुरबेंद्र सिंह, ललितपुर, उत्तर प्रदेश से आयुर्वेद के अनुभूत नुस्खे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज आपको एक बहुत ही अच्छा नुस्खा देने जा रहा हूँ कि उस समय भी अच्छा है क्योंकि गणतंत्र दिवस है। ये नुस्खा जो है वो खांसी के ऊपर है। इससे आपकी सूखी खांसी, बलगमी खांसी, दोनों प्रकार की खांसी, जिनको टीबी की वजह से यानी क्षय रोग की वजह से जिनको खांसी है उनकी खांसी भी ठीक होगी। जिनको कफ आता होगा उनकी भी खांसी ठीक होगी। जिनको कफ नहीं आता होगा उनकी भी खांसी ठीक होगी। जिनको बेचैनी की दिक्कत है खांसी की वजह से उनको भी ठीक होगी। जिनको गले में खराश रहती है उनकी भी ठीक होगी। तो ये बहुत ही अच्छा नुस्खा होने वाला है। एक मैं सिरप बता रहा हूँ आपको, ये आप बना करके बेच सकते हैं, सेल कर सकते हैं, बना के रख सकते हैं। आप अगर घर में यूज करवाना चाहते हैं तो घर में यूज करवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा और फायदेमंद होने वाला है नुस्खा। तो सर्वप्रथम जिन लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपा करके वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हमारे बहुत ही अच्छे अच्छे नुस्खे आते हैं जो आपके दैनिक जीवन में बहुत ही फायदेमंद होते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है वो वीडियो पे चलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें तो कृपया करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। बेल आइकन को दबाने से जो हमारी वीडियो आएंगी उसकी आप तक नोटिफिकेशन पहुंचेगी, ताकि आप हमारी बहुमूल्य वीडियो आपसे मिस नहीं हो पाएगी। और लिंक को अधिक से अधिक शेयर कर दें ताकि ये नॉलेज आप तक सीमित न रह करके अन्य लोगों तक पहुंचे, ताकि आप उसके धन्यवाद के पात्र बने। तो आइए चलते हैं नुस्खे की तरफ। तो आप सर्वप्रथम आपको लेना है कंटकारी, जिसे कटैया बोलते हैं, कहीं भटकटाई भी बोलते हैं, भटकटैया भी बोलते हैं। कंटकारी इसका शुद्ध नाम है। ये आपको फोटो दिया है, ये कंटकारी का है। इस पर नीला फूल आता है, अंदर पीली पुंकेसर रहती है इसमें। ये आपकी कंटकारी है। इसका पंचांग लेना है। इसके सारे पत्तों पर छोटे छोटे कांटे रहते हैं, तने पर कांटे रहते हैं, पूरे पेड़ पर ऊपर से नीचे तक कांटे ही कांटे रहते हैं। इसका पंचांग लेना है। पंचांग मतलब आपका पूरा भाग लेना है, जड़, तना, पत्ती, फल, फूल। ऐसा पेड़ लेना है जिसमें सारी चीज़ें हों। ये आपको लेना है आधा kg 500 ग्राम। दूसरी चीज़ आपको लेनी है काकड़ा सिंगी। एक काकड़ा सिंगी का फोटो है। काकड़ा सिंगी को साफ कर लें। ये अंदर से खोखली होती है और इसके अंदर से इसमें मकड़ी की तरह जाले बन जाते हैं। तो कृपा करके उसको साफ कर लें ताकि फायदे जगह नुकसान न हो। ये आपको लेना है 180 ग्राम। कंटकारी को भी साफ कर लें अगर खेतों से लेके आते हैं तो, क्योंकि उसमें मिट्टी और अन्य अन्य चीज़ें लगी रहती हैं। आप समझदार हैं, उसको धो करके साफ कर लें। और कोई गंदा ये पत्ता है उसका तो उसको हटा दें। आधा किलो आपका कंटकारी, 180 ग्राम आपकी हो गई काकड़ा सिंगी। तीसरी चीज़ आपको लेनी है 25 ग्राम आपको मुलेठी लेनी है। एधष्टि मधु जिसको बोलते हैं, वो 25 ग्राम लेनी है। वो आपका फोटो दिया हुआ है। जो लोगों को पहचान नहीं आती है मुलेठी की। अगली चीज़ आपको लेनी है वो लेनी है अरूषा, वासा जिससे बोलते हैं, वासा अरूषा इसके नाम है। ये कफ के लिए, किसी प्रकार का कफ हो उसके लिए बहुत ही फायदेमंद चीज़ है।
और ये छाती के रोगों में बहुत अधिक प्रयोग होती है, तो इसलिए इसको इसमें डाला गया है। ये आपको लेनी है 10 ग्राम। जिन लोगों को अरुषा का पता नहीं है वो कृपया करके फ़ोटो देखें। ये अरुषा है, इसके सफ़ेद फूल आता है इस पर, और इस पर थोड़ी थोड़ी लाइनिंग रहती है ब्लैक कलर में, हल्की ब्लैक। अगर ब्लैक समझे तो केसरिया रंग की होती है। इस पर धारी रहती हैं। इसके ये आपको लेना है 10 ग्राम। जिनको टीबी वगैरह की बीमारी है तो कृपया करके वो इसकी मात्रा बढ़ा करके 20 ग्राम, 25 ग्राम, 30 ग्राम, 50 ग्राम तक कर सकते हैं, क्योंकि छाती के रोगों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है ये। अगली चीज़ है पिपली, छोटी पीपल। सब लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी फ़ोटो दे देता हूँ, क्योंकि अन्य प्रांतों के, अन्य अन्य जगह के, अन्य अन्य तरह के लोग हैं। तो ये पिपली है। कोशिश करूँगा मैं इन सभी चीज़ों के नाम नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखने के, अगर समय मिलता है तो। बाकी सारी चीज़ों पे नाम लिखे गए हैं और आपको दिखाया गया है, उसी हिसाब से आप पहचान कर लीजिए। ये आपकी पिपली हो गई, छोटी पीपल। ये आपको लेनी है 5 ग्राम। अब इनको सभी को जौ-कूट कर लीजिए, यानी मतलब जौ-कूट का मतलब है थोड़ा थोड़ा कूट लीजिए। जो जौ के दाने के बराबर होता है, बिल्कुल बारीक पीस कर पाउडर नहीं बनाना है। इसको आपको 6 किलो पानी में भिगो दें। किसी मिट्टी के बर्तन में 6 किलो पानी में भिगो दें और उसमें कपड़ा बांध दें। दूसरे दिन उसको किसी हांडी में, उसी हांडी को आप चूल्हे पर चढ़ा दें और धीमी धीमी आग जलाएं। जब उसको आप बच करके आपका चौथाई बचे, छान करके रख लीजिए। अब इसमें आप 1.5 किलो मिश्री धागे वाली, 1.5 किलो धागे वाली मिश्री लेकर के उसको कूट लीजिए, उसका पाउडर बना लीजिए और उसमें से धागा है उसको निकाल दीजिए। उसी जो काढ़ा बनाया है उसमें डाल दीजिए और फिर आप धीमी आग पर पकाइए। पकाने से क्या होगा, आप जैसे हलवाई जो चाशनी बनाता है उसमें तार छूटने लग जाते हैं, वैसे ही डबल तार जब बनना चालू हो जाए तो उसको उतार कर रख लीजिए और उसी में थोड़ी सी पेपरमेंट, 1 या 2 ग्राम पेपरमेंट पीस करके मिला दीजिए। बस आपकी दवा बनके तैयार है। आप 10 से 15 ग्राम दवा 2 से दिन में 3 बार, सुबह शाम और दोपहर में, जिनको ज़्यादा दिक्कत है 4 बार भी दे सकते हैं। इसको गर्म पानी में मिला करके सेवन कराइए, बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट मिलने वाला है इससे। और जिन लोगों को बोतलों में भर करके सेल करना है तो वो अधिक मात्रा में बनाएं और उसमें सोडियम बेंजोएट आधा ग्राम पर केजी के हिसाब से मिला करके रख करके सेल कर सकते हैं। इससे आपकी दवा काफ़ी समय तक सेहत बनी रहेगी, ख़राब नहीं होगी। जो लोग मिश्री मिलाना नहीं चाहते हैं, जिन लोगों को अन्य बीमारियां हैं जैसे शुगर वगैरह है, तो वो लोग उसको काढ़े रूप में ही रखें और काढ़ा 2-3 दिन चलेगा सर्दियों का मौसम में। गर्मियों में मौसम में भी 2 दिन चलेगा लगभग। उसको वैसे ही उसी रूप में काढ़े के रूप में पीजिए सुबह शाम, तो उनकी खांसी किसी भी प्रकार की होगी वो ठीक हो जाएगी। तो ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है आपके लिए। गणतंत्र दिवस था तो मैं सोचा आपको एक अच्छा सा नुस्खा दे दूं। ठीक है, तो अगले दिन फिर एक वीडियो के साथ उपस्थित होंगे। तब तक के मुझको दीजिए विदा जी। धन्यवाद। जय माता दी, जय महाकाल। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया करके उस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें व शेयर करें, ताकि अधिक से अधिक लोगों तक हमारी ये वीडियो पहुँचे और आप उसके कृपा के पात्र बने, आप उस पुण्य के भागी बने। जी धन्यवाद। जय माता दी, जय महाकाल।